दोनों ये यूं बांधते हैं, यूं जाती है यूं बस है पूरी। हाथों में दवाई दिया सुबह आज कितनी देर दवाई तो लेनी है पर वो कोई ज़रूरी नहीं, रिलैक्स रहो। ये पूरा ये वॉश कर दो, दोनों हाथी चलो, दोनों हाथी चलो, नीचे करो, नीचे करो। एक ऐसा पोजीशन है जिसमें गर्दन को सही रखते ही खुल जाता है। बस दबाओ दबाओ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 रिलैक्स रिलैक्स हो गई। फिर दबाइए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 वापस दबाइए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 वापस दबाइए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 वापस दबाइए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 वापस दबाओ। ये कसरत करने की जरूरत है हाथ से, ऐसे हाथ रख। हाँ हाथ से खुद से। तो शाम को फिर करना, करो पीछे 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 पीछे। हल्का टॉवल की तकिए की जगह टॉवल रख लेना, टॉवल का रोल बना देना और हल्का रख लेना। ऐसा नहीं कि तकिया बिल्कुल न लगाओ, तकिया नहीं लगाएंगे तो भी पेन हो सकता है क्योंकि गर्दन लटक जाएगी ऐसे या साइड में लटक जाएगी थोड़ा। हाँ आज गर्दन बहुत फ्री है, बहुत इजी हो गई है। पीछे रही 1 2 3 4 5 6 7 8 9 वापस करिए। और ज़्यादा ही कुछ कंप्रेशन रहता है तो ऐसा लगता है कि भाई ज़्यादा ही नहीं खुल रहा है तो फिर आ जाना खींचने में। ट्रैक्शन बोलते हैं उसको, ऐसे वो लगता है गर्दन में डालते 5 मिनट का होता है। अच्छा, वो खींचती फिर छोड़ी खींचती फिर छोड़ी मशीन में। हाँ हल्का सा खींचना, नस खींचना बिठाने के लिए। जिसको चक्कर आते हैं तेज कर रहा है उसको लगाते हैं गर्दन में, जिसकी नस दबती है उसको लगाते हैं। करवा मैं वीडियो भेजूंगा आपको, बैठना पेशेंट को लगाता हूँ तो बड़ा मिल जाएगा। दबाओ गिरो आप ऊपर गिरो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ।